मथुरा से इस वक्त की बड़ी खबर। मथुरा वृंदावन नगर निगम के सहायक नगर आयुक्त राकेश कुमार त्यागी ने कार्यभार संभालते ही भू माफियाओं पर की कार्रवाई। सहायक नगर आयुक्त राकेश कुमार त्यागी ने तत्काल प्रभाव से 3000 वर्ग मीटर जमीन अवैध कब्जा मुक्त कराई। राकेश कुमार त्यागी सहायक नगर आयुक्त ने लगभग 40 से 50 करोड़ की संपत्ति कराई मुक्त। नगर निगम की भूमि पर भूमाफिया NH2 हाईवे पर कुसुम वाटिका के पास अवैध रूप से कब्जा कर रहे थे। नगर निगम को सूचना मिली थी कि यहां कुछ लोग अवैध रूप से कब्जा कर रहे हैं। यह जमीन लगभग 40 से 45 करोड़ की है। नगर आयुक्त शशांक चौधरी के निर्देश पर राकेश कुमार त्यागी ने की बड़ी कार्रवाई। राजकुमार मित्तल सहायक नगर आयुक्त के जाने पर भूमाफिया हुए सक्रिय। राकेश कुमार त्यागी सहायक नगर आयुक्त के साथ नगर निगम मथुरा वृंदावन की ETF फोर्स एवं पुलिस बल मौजूद रहा। बताएं कि आज नगर निगम ने करोड़ों रुपए की संपत्ति मुक्त कराई है, क्या पूरा मामला? ये यहाँ पे NH के नज़दीक ग्राम गोविंदपुर है, जो कि नगर निगम के अंतर्गत आता है, नगर निगम मथुरा के अंतर्गत आता है। यहाँ पे आज खबर मिली थी कि यहाँ कुछ लोग जो है अवैध रूप से कब्जा कर रहे हैं। ये ज़मीन काफ़ी बेशकीमती है, NH से मिली हुई है। वो लोग अपने कोई पुराने पट्टे वगैरह दिखा रहे हैं और ये ग्राम वालों ने उनका विरोध किया। नगर आयुक्त महोदय के आदेश पर मैं यहाँ पे आया और हमारे साथ पूरी टीम थी, JCB थी, हमारे कांगो लेखपाल साहब थे और हमारी अतिक्रमण हटाने वाली टीम थी। उनके हमने डॉक्यूमेंट देखे हैं तो कोई उनका आधार नहीं बनता है, पुराने वो दिखाते हैं। तो हमने इस पर उनका JCB से उनकी नींव वगैरह हटवा करके अपना नगर निगम का बोर्ड लगा दिया है और नगर निगम के अंतर्गत ये भूमि है। ये लगभग एक हेक्टेयर भूमि होगी, लगभग 3000 वर्ग मीटर के लगभग भूमि है। सहायक नगर आयुक्त जाते कि हम भूमाफिया फिर सक्रिय हुए, लेकिन आपने उन सक्रिय भूमाफिया को फिर डाउन कर दिया है, क्या कार्रवाई करेंगे अब तेजी से या मथुरा नगर निगम के? बिल्कुल, देखिए जो भी बेशकीमती ज़मीनें हैं, जो भी भूमि या संपत्ति है जो नगर निगम के अंतर्गत आती है, उसकी रक्षा करना हमारा कर्तव्य है। हमारे साथ पूरी टीम है और नगर आयुक्त महोदय जी के नेतृत्व में हम इनको इन पर अवैध कब्जा नहीं होने देंगे, और कहीं पर अगर अवैध कब्जा होगा तो उनके विरुद्ध जो है कठोर कार्रवाई करेंगे।